आज मैं आप सभी को बेनाड्रिल सिरप के बारे में बताऊंगी। बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना और नाक में जमाव, छींकना, आँखों से पानी आना और जकड़न या जमाव से राहत देता है। यह नाक, विंडपाइप पाइप और लंग्स में बलगम को भी पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इस दवा के लिए पर्ची की आवश्यकता होती है। बेनाड्रिल सिरप के लाभ मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। खांसी का इलाज। खांसी हवा का एक अचानक और बलपूर्वक होने वाला निष्कासन है, जो गले में तथा वायुमार्ग में म्यूकस या किसी अन्य बाह्य पदार्थ को साफ करने में मदद करता है। अगर किसी रोग या एलर्जी के कारण ऐसा अक्सर होता है तो यह परेशान करने वाला हो सकता है। बेनाड्रिल सिरप से गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद मिलती है और इसके चिपचिपेपन को कम करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालने में आसानी होती है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आँखों से पानी आना, छींक आना और नाक बहना, गले में खराश से राहत देता है और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। यह दवा लेने से आप लक्षणों की चिंता किए बिना बेफिक्र होकर अपनी ज़िंदगी जी सकते हैं। बेनाड्रिल सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स क्या क्या होते हैं ये जानते हैं। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट्स में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यह नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट्स अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। बेनाड्रिल के सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि पेट दर्द, चक्कर आना, नींद आना, मस्तिष्क और शारीरिक गतिविधियों के तालमेल में दिक्कत, श्वसन तंत्र में गाढ़ा स्राव, एलर्जिक रिएक्शन। बेनाड्रिल सिरप किस प्रकार काम करता है आइए जानते हैं। बेनाड्रिल सिरप 3 दवाओं का मिश्रण है, डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट, जो खांसी से राहत देता है। डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आँख से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलिटिक है जो म्यूकस कफ को पतला तथा कम चिपचिपा बनाता है और इस प्रकार से खांसी की बाहर निकालने में आसानी बनाता है। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करें और सब्सक्राइब शेयर लाइक करवाना ना भूलें। धन्यवाद।